ये पता है कि लोकसभा चुनाव में एक सीट था बिहार से जो कि बहुत हॉट बना हुआ था। वो सीट था पूर्णिया का सीट, जो कि पप्पू यादव अपनी पार्टी को कांग्रेस पार्टी में विलय कर लिए थे। लेकिन उन्होंने कहा, और उसके बाद वो विलय करने के बाद वहां से आनन फानन में तेजस्वी यादव जो कि आरजेडी के, उन्होंने वहां से भीमा भारती को टिकट दिया। और पप्पू यादव कहें कि हम अपना कर्म भूमि मातृभूमि को हम कभी नहीं छोड़ सकते हैं, इसलिए वहां से वो इंडिपेंडेंट चुनाव, निर्दलीय चुनाव में लड़े। और वहां से भीमा भारती को जमानत बचाना मुश्किल हो गया, जो कि भीमा भारती पहले जदयू में थी और वो फिर बाद में चली आई आरजेडी में। लेकिन अब सुनिए, जब वहां से पप्पू यादव पूर्णिया से कामयाब हो गए हैं, तो भीमा भारती पहले जहां से रुपौली विधानसभा से वो विधायक थी जदयू के टिकट पर, अब वहां पे उपचुनाव होने वाला है। लेकिन देखिए, राजनीति में कौन किसका दोस्त और कौन किसका दुश्मन ये कभी नहीं कहा जा सकता है।